देखो, मेरे को पता नहीं था ये जो येलो वाले फूल खिले हैं ना इन पौधों पे, इन पे लगती है ये वाली मस्त स्ट्रॉबेरी पहाड़ी वाले। ये चारों तरफ पहाड़ सुंदर वाले। मैंने तो ये फूल बड़े जमा किए, तो मैंने पूरा उनका गुलदस्ता बना के मेरे रूम में सजाया था, बड़ी वीडियो बनाई। और जब इन्हीं पौधों पे ये लगी ना, जब मेरे को पता चला कि ये तो जंगली वाली स्ट्रॉबेरी के पेड़ हैं और इनका नाम है, मैं पूछूंगी इनसे, मेरी सहेली से, इनका क्या नाम है, इनका क्या नाम है? आप लोग क्या बोलते हो इनको? आंखें। आंखें? अच्छा, वो लोग इनको आंखेड़ी बोलते हैं। राजगढ़ में रह के आई थी पहले मैं। आंखेड़ी, आप आंखें बोलते हो। कोई ड्यूटी वगैरह करते हो क्या तुम? क्या तुम कोई जॉब करते हो? जॉब नहीं करती हूँ, काम शाम करती हूँ दीदी। अच्छा, मार्केट में, क्योंकि मेरे को मिलती हो ना कई बार। अच्छा अच्छा। हाँ, जब मैं सोचती हूँ कि पूछूंगी। मैडम जी पहले 10 साल ड्यूटी की थी, साल का नाम बनता। अच्छा, 10 साल ड्यूटी की। आपका कार्ड बना है जॉब का? हाँ जी मैम। हाँ, फिर ठीक है। हाँ। मैं अंजलि से कह के, उधर वो लड़की है समीना बेगम, वो उसका बनवाऊंगी कार्ड। मेरे पास लड़की है ना, वो बीडीओ ऑफिस में काम करती है। अच्छा अच्छा। हाँ, तो वो मेरे को पूछ रही थी कि कोई भी इधर बेरोजगार है ना, लड़कियां पढ़ी लिखी, तो उनका कार्ड बनवाएंगी। तो मेरे से पूछ रही थी, तो मैं ज़्यादा बातें कर लेती हूँ ना सबसे, तो मेरे को उधर लड़की मिली समीमा, शंपा विलेज में। हाँ हाँ हाँ, तो आजकल घरों का सर्वे चल रहा है ना और बेरोजगारी का। हाँ, तो इसलिए उन्होंने मेरे से पूछा, तो मैंने उसका नाम बताया लड़की का, उसका कार्ड बनवाऊंगी। आजकल थोड़ा बिजी चल रहे हैं ना, आजकल ये इधर थोड़ा दंगा वंगा। 2 साल से ही बना है? 2 साल बाद आपके बच्चे का? अच्छा अच्छा। छोटा है ना, छोटा। हाँ, एक बड़ा है ना। आपका बच्चा? हाँ। अच्छा, आप ये बोल रहे हो आपके बच्चे का कार्ड बनवाना? अपने नाम का फॉर्म भराया था। हाँ जी। कोर्ट से फॉर्म भराया था। हाँ जी। फिर बच्चे का नाम नहीं भराया था। फिर मैं सोची तो 18 साल के बाद बनेगा बच्चों से। कितने साल का हुआ बच्चा? 22-23 साल का। 22-23 साल का? हाँ। अरे, इतने बड़े बच्चे आपके! मैं सोची आप कोई लड़की हो, इसलिए मैं ऐसे बोलती थी। आपकी लड़कियां भी हैं? अच्छा, आप ऊपर वाले गांव से आती हो? गामा से? अच्छा, इधर बग्गू नाले में रहते हो? इधर आती ना ऊपर से, ऊपर रोड से। हाँ हाँ। कभी इधर से आती, रोज आती है। हाँ, इधर शॉर्टकट पड़ता है सीढ़ियों से। इधर शॉर्टकट पड़े ना, थोड़ी दूर पड़ेगी। जी जी। हाँ हाँ, जाता है। मैं बोलूँगी तो फिर कार्ड बनवाना, तो कोई